हेलो गाइस, मैं हूं महेश। आप देख रहे हैं सस्टेक बनाओ। फिर से एक नई वीडियो में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो जैसा कि मैंने बोला था, आज इस वीडियो के अंदर हम एक रिव्यू करने वाले हैं मीवी की तरफ से आने वाले इस ब्लूटूथ नेकबैंड का, जिसका नाम है मीवी थंडरबीट 2। अब ये डिवाइस आज ऑफिशियल इंडिया में लॉन्च होने जा रहा है। मोस्ट प्रोबेबली जो प्राइस पॉइंट होगा वो 899 के करीब होगा। अब ऐसे के अंदर ये डिवाइस कितना पावरफुल है, चलिए पता लगाते हैं। तो सबसे पहले इस डिवाइस का एक क्विक अनबॉक्सिंग करके बॉक्स कंटेंट के ऊपर एक नजर डाल लेते हैं। तो ये इसका बॉक्स पैकेजिंग, जहाँ सबसे पहले इसका कुछ डॉक्यूमेंटेशन पार्ट है, लाइक एक वारंटी कार्ड, वेलकम लेटर, इसके अलावा एक यूजर मैनुअल, इसके अलावा मेन डिवाइस और एक्सेसरीज में आपको चार्जिंग के लिए एक माइक्रो यूएसबी केबल मिलता है और साथ में स्मॉल और लार्ज साइज के आपको ईयर टिप्स भी देखने को मिल जाते हैं। अब इन सब के बाद में बात करते हैं मेन डिवाइस की, जहाँ सबसे पहले अगर मैं बात करूँ उसके बिल्ड क्वालिटी की, तो कंप्लीट प्लास्टिक बिल्ड यहाँ पर आपको देखने को मिलता है। मिड में यहाँ पर जो मेन बॉडी है यहाँ पर प्लास्टिक का यूज किया गया है और इसके अलावा जो बाकी वायरिंग वाला पार्ट है वहाँ फ्लैट रबर मटेरियल का यूज हुआ है। तो बिल्ड क्वालिटी एकदम डिसेंट टाइप की, ऐसा कुछ नया देखने को नहीं मिलता। बाकी ईयर टिप्स की अगर बात करूँ तो वहाँ मेटल का यूज किया गया है और साथ में आपको मैग्नेट का ऑप्शन भी देखने को मिल जाता है। बट जो मैग्नेट यहाँ पर यूज किया है वो इतना पावरफुल नहीं है। लाइक अगर आप इस तरह से इसको अपने शोल्डर पर लगकर मैग्नेट से लॉक करना चाहते हैं तो आपको थोड़ा बहुत इशू हो सकता है, बट गाइज उसका भी इलाज है। ये डिवाइस इतना फ्लेक्सीबल है क्योंकि रबर सिलिकॉन टाइप का कुछ यहाँ पर यूज किया गया है, तो आप इसको ऐसे तोड़ मरोड़ के बड़े आराम से अपने पॉकेट के अंदर भी रख सकते हैं। पोर्ट्स और बटन्स की अगर बात करें तो यहाँ पर प्लस माइनस के बटन मिलते हैं और मिड में आपको एक मल्टी फंक्शन बटन दिया गया है। इसके अलावा चार्जिंग के लिए यहाँ पर आपको माइक्रो यूएसबी पोर्ट का ऑप्शन देखने को मिलता है। लगे हाथ इसके जो बटन फंक्शन है उनको भी चेकआउट कर लेते हैं। तो प्लस और माइनस बटन से आप वॉल्यूम को कंट्रोल कर सकते हैं। इसके अलावा जो ट्रैक है उसको भी आप चेंज कर सकते हैं। लाइक अगर आप प्लस बटन को यूज करते हो तो आप नेक्स्ट ट्रैक के ऊपर चले जाएंगे और अगर आप माइनस बटन को यूज करते हो तो फिर आप प्रीवियस ट्रैक के ऊपर जा सकते हैं। और मल्टी फंक्शन बटन से आप प्ले एंड पॉज कर सकते हैं। इसके अलावा कॉल रिसीव्ड और डिस्कनेक्ट भी कर सकते हैं। अब इन ईयरबड्स के कंफर्ट की बात कर लेते हैं तो एर्गोनॉमिक डिजाइन यहाँ पर आपको देखने को मिलता है और ऊपर यहाँ पर आपको रबर हुक भी दिए गए हैं जिससे आपके कानों में काफी अच्छे से फिट हो जाते हैं। तो जिमिंग के टाइम या फिर जॉगिंग के टाइम आप इनको बड़े ही आराम से यूज कर सकते हैं। अब ये डिवाइस ब्लूटूथ 5.0 वर्जन को सपोर्ट करते हैं, तो कनेक्टिविटी बहुत ही सही देखने को मिल जाती है। बहुत ही आराम से आपके फोन के साथ में कनेक्ट हो जाते हैं और 10 मीटर तक की रेंज में आपको कनेक्टिविटी को लेकर कोई भी इशू देखने को नहीं मिलेगा। अब इन सबके बाद में बात करते हैं साउंड क्वालिटी की, वो आपको कैसी देखने को मिलती है। तो यहाँ पर सीन थोड़ा सा चेंज हो जाता है इस डिवाइस के साथ में। जितना मैंने साउंड को एक्सपीरियंस करके देखा है, साउंड क्वालिटी मुझे बहुत ही पसंद आई। स्पेशली जो बेस है वो काफी ज्यादा पावरफुल है। ट्रबल वगैरह को भी अच्छे से मेंटेन किया गया है, बट जो बेस है वो बहुत ज्यादा लाउड है और पंची भी है। तो वहां पर आपको इस डिवाइस के साथ में काफी मजा आने वाला है। तो अगर आप ऐसा नेकबैंड मार्केट के अंदर देख रहे हैं जहां पर आपको म्यूजिक के नाम पर बेस काफी ज्यादा पावरफुल देखने को मिले, तो ये आपके लिए काफी अच्छा ऑप्शन हो सकता है। बाकी इसके अलावा कुछ अदर फीचर्स की बात करें, जैसे कॉलिंग के टाइम ये किस तरह का परफॉर्म करते हैं, तो जनरली मार्केट में जितने भी नेकबैंड्स आपको देखने को मिलते हैं वहां पर जो कॉलिंग परफॉर्मेंस है वो आपको अच्छी देखने को मिलती है और सेम चीज यहाँ पर भी एप्लीकेबल होती है। तो कॉलिंग के टाइम इनका जो परफॉर्मेंस है मुझे काफी सही देखने को मिला। कॉल पर जब मैंने इनको यूज करके देखा तो सामने वालों को आपकी जो वॉइस है काफी क्लियर सुनाई देती है। इवन सामने वाले की जो वॉइस है वो भी आपको काफी क्लियर सुनाई देती है। तो कॉलिंग के टाइम तो ऐसा कुछ इशू मुझे इसके साथ में देखने को नहीं मिला। बाकी मैंने अलग से इसका कॉलिंग का टेस्ट भी करके देखा, तो एक बार आप उसे भी चेकआउट कर सकते हैं। तो अभी आप जो आवाज सुन रहे हैं वो इसके प्राइमरी माइक के थ्रू सुन रहे हैं और माइक की जो क्वालिटी आपको कुछ ऐसी देखने को मिलती है। मतलब कॉलिंग के टाइम आप इनको यूज कर सकते हो, बट सामने वाले वो आपकी जो वॉइस है कुछ इस तरह से सुनाई देती है। अब बात करते हैं गेमिंग परफॉर्मेंस की, तो पर्सनली गेमिंग के लिए मैं इनको बिल्कुल भी सजेस्ट नहीं करना चाहूंगा क्योंकि जो डिटेल से गेमिंग के टाइम वो आपको इतने शार्प देखने को नहीं मिलते और हल्का सा मुझे लेटेंसी वाला इशू भी यहाँ पर देखने को मिला। तो गेमिंग अगर आप करना चाहो तो कर सकते हो, बाकी मैं बिल्कुल भी आपको रिकमेंड नहीं करूंगा। बाकी म्यूजिक के लिए डेफिनेटली काफी तगड़ा ऑप्शन है। बाकी गाइस ये जो डिवाइस है आईपी रेटिंग के साथ में आते हैं, तो IPX4 रेटिंग भी आपको देखने को मिल जाती है। तो हल्के फुल्के वाटर कंडीशन के अंदर बारिश वगैरह में या फिर स्वेट वगैरह में आपको भीगने करने का कोई भी दिक्कत नहीं है। अब इसके बाद में फाइनली बात करते हैं इस डिवाइस की बैटरी के बारे में। तो यहाँ पर आपको 500 mAh की बैटरी देखने को मिलती है, जो कि ईयरबड्स के मामले में काफी ज्यादा हो जाती है। तो बैटरी बैकअप डेफिनेटली आपको काफी तगड़ा देखने को मिलता है और मीवी यहाँ पर क्लेम करता है कि 14 हार्स तक का जो प्लेबैक टाइम है वो आपको इनके साथ में एक सिंगल चार्ज में देखने को मिल जाएगा, जो कि काफी बड़ी चीज हो जाती है। बाकी आप ये तो जानते ही कि जो बैटरी बैकअप होता है वो पर्टिकुलर यूजर टू यूजर डिपेंड करता है कि कितने वॉल्यूम लेवल के ऊपर आप जो है पर्टिकुलर डिवाइस को यूज करते हैं, तो उसके अकॉर्डिंग जो बैटरी बैकअप है वो आपको देखने को मिल जाएगा। अब इन सबके बाद में बात करते हैं फाइनल वर्डिक्ट की कि आपको डिवाइस लेना चाहिए नहीं लेना चाहिए। अगर आप लो बजट के अंदर एक अच्छा नेकबैंड देख रहे हैं तो ये एक काफी अच्छा ऑप्शन हो सकता है, क्योंकि यहाँ पर आपको जो साउंड क्वालिटी है वो काफी तगड़ी देखने को मिलती है। स्पेशली जो बेस है वो काफी ज्यादा लाउड देखने को मिलता है। तो अगर आप बेस लवर है तो आपके लिए काफी अच्छा ऑप्शन है। इसके अलावा बैटरी बैकअप भी आपको काफी तगड़ा देखने को मिलता है। बिल्ड क्वालिटी भी मुझे काफी ज्यादा डिसेंट लगी और कॉलिंग के टाइम भी डेफिनेटली आप इसको यूज कर सकते हो। तो काफी ज्यादा मल्टीपर्पज ये डिवाइस है और सबसे बड़ी बात कि ये एक मेड इन इंडिया प्रोडक्ट है, तो फिर यहाँ पर सपोर्ट तो डेफिनेटली गाइस बनता है। तो आप एक बार इसे जरूर से
जाकर चेकआउट कर सकते हैं। लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। फिलहाल के लिए इस वीडियो में बस इतना ही। अगर वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी प्रेस कर देना। मेरे इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आई सी यू गाइस इन दी नेक्स्ट वीडियो।